हाय एवरीवन, सो आज हम जानेंगे काइनमास्टर से अपने वीडियो का नॉइस कैसे रिमूव करें। सो फ्रेंड, अगर आप फेस स्क्रीन वीडियो नहीं बनाते तो भी चलेगा, बट अगर आपका वीडियो क्वालिटी अच्छी नहीं तो भी चलेगा, बट अगर आपकी वीडियो की वॉइस क्वालिटी अच्छी नहीं तो नहीं चलेगा। जब भी कोई भी हमारे वीडियो को ओपन करेगा, अगर हमारे वीडियो की ऑडियो क्वालिटी अच्छी नहीं है तो वीडियो कंप्लीट वॉच नहीं करेगा। ज़्यादा से ज़्यादा 10 या 20 सेकंड ही वीडियो को वॉच करेगा, जिससे हमारे वीडियो की ऑडियंस रिटेंशन कम हो जाएगा। अगर आपकी वीडियो का ऑडियंस रिटेंशन कम हो गया तो वीडियो पर व्यू आने के 99% चांस कम हो जाते हैं। सो आज हम जानेंगे काइनमास्टर से ही नॉइस कैसे रिमूव करें। सो फ्रेंड, मैं हूं जावेद खान, आप देख रहे हैं स्मार्ट गुरु। चलिए आज का वीडियो करते हैं शुरू। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सो हमें यहाँ पर सबसे पहले काइनमास्टर ओपन करना है। काइनमास्टर ओपन करने के बाद यहाँ पर 16.9 सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर मीडिया ब्राउजर में जाएंगे और जिस भी वीडियो के वॉइस में से नॉइस रिमूव करना है उस वीडियो को सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका ऑडियो अलग से रिकॉर्ड किया अलग है तो आप अलग से भी सेलेक्ट कर सकते हैं। सो हमने यहाँ से एक वीडियो सेलेक्ट कर लिया है। अगर आपका ऑडियो अलग से है तो आप कोई एक फ़ोटो सेलेक्ट करके उसके नीचे ऑडियो ऐड कर ले। उसके बाद हम वीडियो पर टैप करेंगे तो यहाँ पर कोने पे बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर हमें सबसे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, स्टैक ऑडियो पर क्लिक करेंगे। सो हमारा ऑडियो नीचे आ गया। अगर आपका ऑडियो वीडियो में नहीं तो ऑडियो पे जाके ऐड कर ले। अब हम यहाँ पर जो नीचे ऑडियो है ऑडियो पर टैप करेंगे। यहाँ पर कोने पे एक लोगो मिलेगा, लोगो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम एक ग्राफ बनाएंगे। इसको हम 0% करेंगे। उसके बाद यहाँ पर 200% करेंगे। उसके बाद थोड़ा आगे फिर 0% करेंगे। इसी तरह से हमें अपने ऑडियो में एक ग्राफ बनाना है। सो वीडियो स्किप ना करें। अगर आप वीडियो स्किप करेंगे तो नॉइस रिमूव नहीं कर पाएंगे। सो यहाँ पर इसी तरह से सभी कर लेना है। इसी तरह से हमें अपने पूरे ऑडियो में ग्राफ बनाना है। उसके बाद हमें क्या करना है चलिए जानते हैं। यहाँ पर हमें दोबारा से ऑडियो पर टैप करेंगे। उसके बाद यहाँ पर कोने पर 3 डॉट दिख रहा है, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर डुप्लीकेट पर क्लिक करेंगे। सो यहाँ पर हमारा एक सेम ऑडियो डुप्लीकेट आ गया। अब हमें क्या करना है चलिए जानते हैं। अब हमें यहाँ पर नीचे वाले ऑडियो डुप्लीकेट पर क्लिक करना है और कोने पर लोगो मिलेगा उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जो हमने ग्राफ बनाया था उसको उल्टा करना है। जैसे जहाँ पर 0% था उसको 200% करना है और जहाँ 200% था वहाँ पर 0% करना है। सिर्फ हमने जो डुप्लीकेट ऑडियो बनाया था उस पर ही करना है। ऊपर वाला ऑडियो जैसा था उसको वैसे ही छोड़ देना। इसी तरह से हमें सभी कर लेना। सो वीडियो स्किप ना करें, नहीं तो आप नॉइस रिमूव नहीं कर पाएंगे। सो हमें ग्राफ उल्टा करने के बाद अब क्या करना है चले जानते हैं। सो अब हमें ऑडियो पर क्लिक करना है। ऑडियो पर जाने के बाद यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन होंगे। यहाँ पर ऑडियो का लोगो है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो 100% है उसको यहाँ पर 94% करना है। उसके बाद यहाँ पर साइड पर 3 ऑप्शन है, यहाँ पर सभी को 0 करना है। उसके बाद हमारा जो डुप्लीकेट दूसरा ऑडियो है इस पर भी यही प्रक्रिया सेम करेंगे। यहाँ पर सभी को 0 और यहाँ पर 94% करना है। सो उसके बाद हमें कुछ भी नहीं करना। सो हमारे ऑडियो में से नॉइस रिमूव हो चुका है। अब आप इस ऑडियो को प्ले करके यहाँ से सुन सकते हैं। पहले से बहुत ही ज़्यादा बेटर आपको ऑडियो क्वालिटी मिलेगी। सो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको वॉइस रिमूव करने में कुछ भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें। सो फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय।